Thank you. गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, आज मैं सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ इस प्रोग्राम में। आज हम लोग एक बहुत ही खूबसूरत किताब जो लिखी गई है उसके ऊपर चर्चा करेंगे, और वो किताब जो है इंडियन टेल्स फॉर हॉलिस्टिक लाइफ। आप टॉपिक से समझ सकते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। इंडिया इंडिया मतलब अपने आप में बड़े कमाल का एक देश है, और उसकी जो कहानियाँ हैं, खूबसूरत कहानियाँ, क्या खूबसूरत कहानियाँ हैं, और जब उसे लिखने वाला भी कोई खूबसूरत हो तो और भी बात बन जाती है। और साथ ही होलिस्टिक लाइफ की बात करी गई है, एक दूसरे को अप्रिशिएट करने की बात की गई है। हम लोग कितने बेचैन हो रहे हैं इन सब चीज़ों को सुनने के लिए, तो आइए वक्त ना गंवाते हुए आगे बढ़ते हैं। लेकिन जैसा कि हमारे इस प्रोग्राम का हमेशा से एक फॉर्मेट रहता है कि सबसे पहले मैं इंट्रोडक्शन देता हूँ सभी की, और उसके बाद हम ये प्रोग्राम शुरू करेंगे, तो उतना सा वक्त मेरे को दीजिए। हमारा ये बायोस्कोप जो है मंथली सीरीज है, मंथली सेशन है हमारा। हर महीने के पहले संडे को हम लोग आपस में मिलते हैं, आपस में बातचीत करते हैं, और इसमें जितनी बातचीत की जाती है उसका मकसद एक ही है, हमारे जीवन में किस तरह से हम एक दूसरे से अपनी खुशियाँ बांट सकते हैं। तो इसी सिलसिले में आज ये जो बायोस्कोप का सीरीज़ है, इसके जो ऑर्गेनाइजर्स हैं टीएस सेंट्रल स्टेट लाइब्रेरी हैदराबाद से सफूर्ति थिएटर और सोशल सब्सटेंस, हमेशा से हम आपके साथ जुड़े रहते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें लेकर आपके सामने उपस्थित होते हैं। तो आज हमारा सेशन है इंडियन टेल्स फॉर होलिस्टिक लाइफ। तो मैं पद्मनी मैम को पहले इनवाइट करूंगा, उसके बाद वो माइक और जो हमारा स्टेज है वो मीनू मैम को दे देंगे, डॉक्टर मीनू को दे देंगे, और उसके बाद डॉक्टर मीनू अपना बातचीत शुरू करेंगे। तो पद्मनी मैम, सबसे पहले मैं आपका स्वागत करता हूँ जी। थैंक यू डॉक्टर अरुण जी, अ हार्टी वेलकम टू वन एंड ऑल फॉर एट अनदर सेशन ऑफ बायोस्कोप सीरीज, एंड आई वेलकम आवर प्रेस्टीजियस गेस्ट फॉर टुडे डॉक्टर मीनू गुप्ता जी। वेलकम मैम, वेलकम। एंड I'm very curious to know about the Indian tales for holistic life. And we have storytellers also have joined here from Hyderabad, Veena ji and other who would also be interested in knowing more about how our Indian tales add to the, make our life beautiful and more meaningful. Thank you, ma'am. I welcome you once again. Thank you. Now you can carry on. Thank you so much. Right. Thank you, Arunji, and thank you, ma'am. So to begin with, welcome all of you, because you've joined on the Sunday. Of course, this is something which is a continuous series, and you all are regular in attending on Sunday. But thank you from my side for sparing your Sunday morning for listening to me. So thank you, organizers, for pulling me in. And giving me a platform where I can talk about a session, a subject which is very passionate to me. And this book has come out, as you can see. This is a book which has been published by Motilal Banarsi Das, stalwarts and patent for publishing Indian philosophy and Indian knowledge systems. So it came out in August 2022. So as I know that the audience that has joined in are stalwarts in their own areas. As I have told that Veena ma'am has been, and she's a storyteller. Then we have Vikram Jaitkasar, who has been associated with, education and all. So I thought that I prepared that there would be mixed audience where there would be some, small children also. So it would be now catering to all sorts of ages and all sorts of, disciplines. So yes, to begin with, this book actually would appeal, I would say, to all the people who are interested in leading ethical and holistic life. So I'll just begin the presentation. I have made a short presentation so that we can be initiated into the subject. I'm very comfortable speaking, and I can very well understand English, Hindi and Punjabi, and we can go trilingual. And the presentation is not a linear mode that I will be speaking. Please interrupt me wherever you want me to, ponder more, elaborate, or it can be, I'll in fact appreciate if it goes interactive, right? So I'll start presentation and then I can continue. So you feel free to interrupt me wherever you want. So Aryaveer Khosla, are you an adult or are you a school going? Aryaveer Khosla, if you're comfortable speaking, you can just mute, because sometimes
I'm unable to share. I'll do it again. Have you, madam, have you shared it with Arunji? Even he can do it. No, no, no. I'm sharing, ma'am. Right. Okay. So I think now it's visible, right? Yes. Okay, so this is the title. So I was asking Aravir so that I can question him, because I don't want to question all my colleagues here whom I know, they know. So what is sort of the title? If it's not the title of the book, it's the title of this presentation. This is Holistic Development Through the Indian Tales. So had there been children, I would have asked what is holistic, but we all know. So holistic is, one way of understanding holistic is that you are actually, you know, you are working in tandem with your own self, with your family, with the environment. So that is holistic development. Through Indian, anybody would like to intervene if there is anybody, like, what do you understand by holistic? There has been so lovely about holistic from last 5 to 6 years. So how do we say that, where are we, why are we lacking, and why do we want to understand what holistic development is? Anyone? So, okay, we'll ponder on it again by and by. So, through the Indian tales. So, the next thing is, holistic, in short, we can say that whatever we have been missing on with all the isms like capitalism, industrialization, modernism, we brought ourselves where we know we are suffering at humane level. Right? So, and humane level, we are suffering, we are... Hanji. Haan, apni interactive. Hanji, kya karun? Bada kar tu? Haan, bada kar. Okay, bada kar. All right. Bada kar tu. Pura full screen. Okay, full screen. Fine. Right. Is it okay? All right. So, holistic, one way of understanding is that we are maintaining our balance of body, soul, and mind. We are retaining our homeostasis at physio, psycho level. And the other is that your interaction with your family, society, cosmos, national, international, so that should be working in tandem. Now we know we are suffering. We know we have come back to environmental studies, ethical turn, all the turns as such. So those turns are, we are returning to what happened before industrial development. So just I'll stop there and move on to tales. So tales, it's always, I have in my second part of my book, I've determined why literature is a very efficient and effective mode of dissemination of any ethics, right? And Indian, of course, Indian, why? Because Indian, whenever I research, I pick up from my native. Second, Indian tales they are mother to many more tales, right? And there is some fluidity and some continuity about Indian tales that I have picked up. So we will also be discussing that. And now the subtitle is Life, Work, and Thought. So I'd like to ponder here for 1 or 2 minutes and then move on, right? So, as holistic on the other plane, it also understands that we have to balance life, work, and thought. And they are not, they should not be compartmentalized. It's not, very often we see that a person who is very peaceful with his family life, he will be at peace and a very good colleague also. So it's, we have been teaching and we have been learning in soft skills ki yes, stress management ka course karo in Yog Baba ke under, Mahatma ke under, ye wala aap join kijiye for stress management, for negotiating skills and all. But for me, I think that if we teach our children at a very tender age that this is holistic development, and whether you have to tackle anything in life, life ka part hai work, life ka part hai family,
So if you just tell them that these are the, you know, life mantras, and then they can apply to their any sector, section of life, and even their thought process would be very clear. They would not be chaotic. They would not be needing any counselors to go and, you know, retain their peace of mind. So that was the idea behind the book. Moving on, so this is, I have already shown you. So this is how the book sees, right? Next is like, okay, some of the things I've already elaborated, and we can, you know, go in detail. Then why the book? So one, there were three major reasons I'd elaborate here. So again, if there would have been some child, I would have asked, what do you mean by resuscitating ethical values? You know, resuscitating, we know that as, you know, this pic on the left shows that you just regain, you know, you revive a person who has gone unconscious, or, you know, that sort of it. So here I'm talking about reviving the ethical values in the contemporary times, because we all are witnessing, and we have been witnessing at least by the turn of the century, that how we have deteriorated ourselves, our systems, our culture and ethical values. So it is resuscitating because it's not something we lost. It is something which we didn't give attention to. Hamesha, hum ye nahi keh sakte ki hum unethical hain. Agar koi rape hota hai, hum ye nahi keh sakte wo unethical hai. Wo insaan ethics usko pata hai, lekin uski jo circumstances ya kuch uski training ya uski bringing up aise ho gayi hai galat ki wo aise kar raha hai. Because at core, we know that that is wrong, right? So we have to resuscitate. An all-inclusive approach is again another way of looking at holistic development, so that I don't just have to see, you know, society. I'm looking at, you know, all-inclusive. I have to look at myself. I have to look about my family, my social, society, culture. So it's all-inclusive approach. And then what I'm looking at, what propelled me, ki haan, ye cheezein agar main apne students, aur maine apne students pe, I've experimented in my master's class, in my pre-PhD students where I take class. It really works. So the first, you know, thing was resuscitating ethical values. Aur ye mere mind mein tab aaya, might remember, you know, 2015 ka jo instance hua tha, Nirbhaya Kand in Delhi. I still very clearly remember that when that happened in December 2015, most probably, very next day, our president in the newspaper had told that how our moral quotient has duped, and we have it has very, you know, stooped very low, and we have to, you know, gear up and bring it back. So that was a point that hit me. Ki, एक इस तरह का इंसिडेंट कैसे हो सकता है किसी लड़की के साथ, अभी तो बहुत ही होने लग गए उसके बाद तो, बट स्टिल. एंड देन द अदर थिंग आई केम अक्रॉस, आई थिंक इन 2009 और 10, दैट वाज अ कंसेप्ट ऑफ एंशिएंट विजडम वी ऑल माइट नो. अभी तो बहुत योग और वो सब हम बात करते हैं, लेकिन उस टाइम पे इतना पॉपुलर नहीं था जब मैंने ये न्यूज पेपर में अष्टांग योग के बारे में समझा. So Ashtang Yoga is the, you can see the on the left hand side, I have just put a pic of, which is eight limbs of yoga, where yoga does not mean asana. Yoga means that you are again yoking together your body, mind and soul. How do you do that is eight, you know, eight step system. So eight step system jab shuru hota hai yam se. Yam means you are disciplining. Pehle aap apni, aapko sikhaye ki how you will be a good citizen. Then how you will be a good person? You have to discipline yourself. Then you discipline your breath. Then you discipline your, you know, body balance banate ho aap, jise hum yoga normal popularly bolte hain, yoga karke, asan karke. Phir hum elevate karte hain apne thinking process ko with, you know, the dhyan and dharan and all, which are the upper steps to reach samadhi, which is again homeostasis and peace, you know, rendition of our system, right? So when I saw this, I thought ki agar hum 5vi 6vi ke bachchon ko ashtang yog ka knowledge dete hain aur practice dete hain, wo apne life mein kabhi falter hi nahi karenge. Wo kabhi unko kabhi wo matlab haarenge nahi bolungi, but wo koi bhi problem aayegi to usko wo acche se kar sakte hain.
राइट। फिर मैंने इस किताब में शुरुआत में, चलो मैं बाद में बताऊंगी, तो ये कुछ ऐसे थे लाइफ मंत्रास जो मैं अपनी बुक के जरिए स्टूडेंट्स, एडल्ट्स, पेरेंट्स, टीचर्स को पहुंचाना चाह रही थी। और मेरा मीडियम है व्हाई यू नो स्टोरी टेलिंग, सो इट इज एन इटर्नल मीडियम वेयर स्टोरी इज नेवर रिपीटेड एंड स्टिल इट इज बीइंग टोल्ड फॉर फ्रॉम सो मेनी ईयर्स। अभी भी हम सिंड्रेला पढ़ाते हैं, अभी भी हम बच्चे इंजॉय करते हैं वो स्टोरीज, तो उनका इसका मतलब देयर इज समथिंग व्हिच इज इटर्नल टू दैट, सो आई हैव वर्कड ऑन दैट इन माय मिडल ऑफ द बुक, राइट। और ये दिस बुक अपील्स वुड अपील टू एनी पर्सन हु वुड लाइक देयर younger generation to lead a very value-based life and become good global citizens. So, I move on. It is stuck. Okay, moved on. So, these are largely contents. कुछ मैंने आपको बता दिया, लेकिन how it moves on. So, my book is broadly divided into 2/3 of the book on the left and 1/3 of the book on the right. So, जो लेफ्ट में है उसमें मैंने इंट्रोड्यूस करा है इंडियन एथिक्स को, लेकिन पहले कंपेयर किया है वेस्टर्न एथिक्स के साथ। मैंने एथिक्स और मोरालिटी में डिफरेंस ड्रॉ करा है। एथिक्स को हमें रिलीजन नहीं समझना चाहिए। एथिक्स इज नॉट व्हाट इज द रिलेशनशिप विद स्पिरिचुअलिटी, बट मेजरली आई हैव ड्रॉन ऑन हाउ एथिक्स आर नॉट मॉरल्स, दैट विच इज द वेस्टर्न कॉन्सेप्ट। एंड देन आई हैव टॉक्ड अबाउट मेनी ethical theorists, huh? Utilitarianism, how individualism came, then community came, and then again went back and all. कैसे एक dialogue बनता गया जब west में morality को लेके Levinas तक, Immanuel Levinas ने जब other की बात की कि तुम्हारे intuitive ethics जो है वो है, लेकिन तुम दूसरों का भी perception देखो, उसने इंडिया के इंडियन एथिक्स के बिल्कुल क्लोज लेके आया वो इंडियन एथिक्स, विच आर सच लाइक नीति शास्त्र, धर्म शास्त्र, देन वी हैव यू नो व्हाट यू व्हाट आई वाज सेइंग, इंडियन एथिक्स में अकस्व धर्म आ जाता है, देन विश्व कुटुंब का कंसेप्ट आ जाता है, तो ये हमारे इंडियन एथिक्स है। फिर जो सेकेंड पार्ट ऑफ द फर्स्ट सेक्शन है मेरी किताब का, उसमें मैंने इस्टेब्लिश करा है कि अगर मैं हमने एथिक्स को डिसेमिनेट करना है सोसाइटी में, तो लिटरेचर सबसे एप्ट मीडियम है, और लिटरेचर में आगे मैंने टेल्स को इस्टेब्लिश करा है। फिर मैंने टेल्स का एनालिसिस करा है, एनालिसिस इन सेंस की पंचतंत्र, आई हैव टेकन एन हितोपदेश, so hitopdesh are actually mother of many tales of europe also, aur panchtantra fir jatak maine buddhi aur bodhisatta ki usse liye hai ki karmic theory, aur usme kaise bodhisatta is a fluid, her story bodhisatta aur kashi se shuru ho rahi hai, to uska kya matlab hai, panchtantra mein animals use kiye hain to wo kaise hame help karte hain zyada effective banane ke liye, and then aesop fables I've taken because they are sort of thought that ye indian nahi hai, koi simian slave aake kara tha, to unko very small small fables with the moral written in, towards the end, which is also a different way of telling a story, panchtantra mein aisa nahi hai, panchtantra mein स्टोरी प्रोज में है, और फिर जो उसका मॉरल है वो पोएटिक है, इट्स अगेन नाइस वे ऑफ डिसेमिनेशन। देन वी हैव जोसेफ जेकब्स, जिनकी किताबें ज्यादा अवेलेबल नहीं है, लेकिन उन्होंने एज सच हमारे पास फेबल्स थे, हमारे पास पंचतंत्र हम जानते थे, लेकिन हमारे फेरी टेल ज्यादा नहीं पॉपुलर हुई, लेकिन जोसेफ जेकब ने ऑनलाइन आर्काइव्स पे इंडियन फेरी टेल्स के नाम से भी किताब पॉपुलर करी, तो मैंने इनको एनालाइज किया है, वो मैं आपको बाद में बताती हूँ कैसे। और जो सेकंड पार्ट ऑफ द बुक है मेरा, वो होलिस्टिक मैनेजमेंट, कॉर्पोरेट मैनेजमेंट को लेके है, क्योंकि जो मेरा थर्ड रीजन है फॉर राइटिंग दिस बुक वॉज कि हाउ द कॉर्पोरेट वर्ल्ड यूजेस स्टोरीज to teach management. I have heard people speaking for just 5 to 7 minutes, and in that 5 to 7 minutes, for 4 to 5 minutes, they would be just narrating the story, for example, of Hare and Tortoise. अब वो हेयर एंड टॉर्टोइज के उन्होंने इतने कार्टून वर्जन्स बना के उनकी 4 or 5 अडैप्टेशंस करके बताते हैं कि ओके वेदर यू नो यू शुड बी स्ट्रेटेजिक, यू शुड बी स्मार्ट, यू शुड बी स्टेडी, सो वट एवर दे वांट टू डिसेमिनेट टू देयर ऑडियंस टू टीच दे वुड यूज स्टोरी। सो आई थॉट व्हाई, आई मीन दे आर मिंटिंग मनी कॉर्पोरेट पीपल, दे जस्ट यू नो छोटा सा अपनी प्रेजेंटेशन देख के वो अपना मिंट करते हैं मनी, और हमारी
लिटरेचर डिपार्टमेंट्स में स्टोरीज को मतलब जस्ट यू नो टेक देम फॉर ग्रांटेड कि नहीं पढ़ ली तो ठीक है, लेकिन उसमें से कितना कुछ हम निकाल सकते हैं और बच्चों को डिसेमिनेट कर सकते हैं विच इज फॉर देयर लाइफ लिविंग वेल. So for this section, I have taken Chanakya's maxims, which teach you different strategies and administration also. And of course, we all love Akbar Birbal for their humor element, right? So wisdom and humor. So I have sort of tabulated them. In what way I'll be telling. So this is how I have used. If you can see this slide, मैंने क्या किया जैसे पंचतंत्र है. तो दो फॉर्मेट्स में एनालाइज किया क्योंकि मुझे बुक का वॉल्यूम नहीं बढ़ाना स्टोरी बता के बिकॉज पंचतंत्र पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है. हितोपदेश पब्लिक डोमेन, ये सारे जो मैंने लिए हैं ये पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है, बहुत वर्जन्स में अवेलेबल है, आप आराम से इनको पढ़ सकते हैं. मैंने इनको क्या किया है जैसे स्टोरी का टाइटल अपने टेबल में दिया है, मैं बुक में भी आपको दिखा दूंगी. उसके बाद मैंने पंचलाइन मतलब कुछ उस स्टोरी में से निकाल के कि वो पंचलाइन पढ़ के आपको स्टोरी याद आ जाएगी, ठीक है, और वो स्टोरी में से आप क्या निकाल के रखते हैं, व्हाट आर द नगेट्स ऑफ विजडम. दिस इज वन वे आई हैव ब्रॉट इन द स्टोरीज. एंड द अदर वे इज दैट मैंने टेल का नाम लिया है, टुवर्ड्स द राइट आप देखेंगे टेल का मैंने नाम बता दिया, रिमार्क्स बता दिया कि उस टेल में से हमें क्या मिलता है, और फिर अगर उसके पैरेलल्स हैं जैसे ये स्टोरी है लायन एंड द क्रेन जिसमें क्रेन हेल्प करता है लायन की, फ्रेंडशिप के बारे में है, लेकिन उसके पैरेलल्स भी अवेलेबल हैं या तो यूरोपियन टेल में या फिर जैसे ईसोप टेल में, तो वो मैंने फॉर द टू फैसिलिटेट द नॉलेज ऑफ माय रीडर्स वो बताया है. अब जैसे ये टेल है ये बहुत लाइक आई लाइक दिस टेल अ लॉट. दिस इज जुडास ट्री कि चार भाइयों को एक पौधा होता है, पौधे को आई मीन देयर इज अ प्लांट फॉर द पीपल हु डोंट अंडरस्टैंड हिंदी, देयर इज अ प्लांट. सो द फोर ब्रदर्स दे आर यू नो ब्रॉट टू दैट सैपलिंग एट द फोर आई मीन ईच ब्रदर इज ब्रॉट एंड शोन दैट सैपलिंग एट अ डिफरेंट पॉइंट ऑफ टाइम. लाइक वन ब्रदर ब्रॉट एंड जब बहुत बिल्कुल छोटा सैपलिंग था सो ही वुड यू नो से ओके दिस इज व्हाट जुडास ट्री इज, देन द अदर सेकंड ब्रदर वुड बी ब्रॉट आफ्टर 2-3 मंथ्स एंड शोन दिस इज जुडास ट्री. तो क्या है द फर्स्ट ब्रदर के लिए जुडास ट्री ऐसे है, जो सेकंड ब्रदर के लिए उसके लिए ऐसे है, जो थर्ड ब्रदर है उसके लिए वो और है. तो मतलब उनके लिए जुडास ट्री की जो परसेप्शन जो उन्होंने परसीव करा जो नॉलेज है वो डिफरेंट होगी, लेकिन होलिस्टिक नहीं है. उन्होंने अगर पूरा बढ़ते देखते उस पेड़ को तो उनको पता चलता है कि ये कंफ्यूज नहीं होते उनके लिए. सो दिस इज एन एग्जाम्पल दैट वेन यू डोंट सी थिंक होलिस्टिकली, when you don't see thing wholly, it is, you know, you look at a thing in parts. So agar ye story hum bachchon ko batate hain, acche se samjhaye, time lagaye, to unko samajh aa jayegi ki humne how, what do you mean by actually, you know, approaching holistically. Isi tarah se dusri story hai, this is something which is, you know, which shows that how at time, with time you're different. But then at one particular time also your perception level can differ. That is a story we have all heard about. ब्लाइंड मैन एंड एलिफेंट कि पांच या चार दोस्त ब्लाइंड करके वो जाते हैं, एक को पूंछ पकड़ा दी जाती है, एक को एलिफेंट की ट्रंक पकड़ा दी जाती है, तो उनके लिए जो उन्होंने पार्ट पकड़ा वो उसी से डिफाइन करेंगे एलिफेंट को, राइट. सो बट देन दैट इज नॉट अगेन अ होल पिक्चर. सो हियर वी कैन सी दैट हाउ स्पेस एंड टाइम डायमेंशन जो है हम बच्चों को बता सकते हैं कि अपना जो आपका जो नजरिया है उसको पूर्णता से देखना है, होलिस्टिक देखना है, तो यू हैव टू सी अदर्स परसेप्शन, यू हैव टू सी थिंग वेरी यू शुड हैव ओपन माइंड, राइट. सो दिस इज बिकॉज धर्म हमारा जो है दैट इज वेरी नेसेसरी फॉर धर्म. वी कांट ट्रांसलेट इन इंग्लिश, वी डोंट हैव एन एप्ट यू नो ट्रांसलेशन. एंड धर्म इटाइमोलॉजिकली इट इज फ्रॉम द रूट वर्ड रूट अल्फाबेट दैट इज धर, which means upholding. So what is upholding our nation, our sanskar and our sabhyata, that is dharam. Dharam is righteousness, and righteousness is something which defines human beings and puts human beings superior to gods even, right. So it is some it's a verse from Sanskrit, in Sanskrit language,
राइट, इट इज अचारता लभते ययु, मींस अचारता जो है, धर्म जो है वो सिर्फ ह्यूमन बीइंग्स में ही मिलती है, नॉट इन एनिमल्स. अचारता धनक्षयम, धन धन जो है उसका क्षय हो जाता है, लेकिन आपका जो बिहेवियर है, डिस्पोजिशन है, जो आपकी कॉम्पोजिशन है, वो कभी अक्षय, इट्स अक्षय. सो आप जो धर्म गेन करते हैं उसे संस्कार बनते हैं, कार्मिक थ्योरी आती है, पीस ऑफ माइंड आता है, दैट इज व्हाट इज मोक्ष. इट्स नॉट दैट समथिंग हेवनली इज मोक्ष. मोक्ष इज व्हेन यू आर स्टेइंग हियर, यू आर वेरी राइटियस, धर्म के साथ अपने पुरुषार्थ आप चार निभा रहे हैं, तब एक जिंदगी अच्छी होती है, एक कम्युनिटी अच्छी होती है, एक नेशन प्रोग्रेसिव होता है. सो थर्ड इज अचारते लभते सुप्रजा, जहाँ पे जिस किंगडम में जो आचार अच्छा है, लोगों का धार्मिक है, वो सुप्रजा है, वो राजा की जो प्रजा है, दैट इज गुड, इट विल बी वेरी प्रोग्रेसिव फॉर द नेशन एंड द किंगडम. एंड अचारो हंत्या लक्षणम, कि आचार या आपका डिस्पोजिशन ऐसे है कि जिससे आपकी फिजियोलॉजिकल, साइकोलॉजिकल प्रोस्पेरिटी, वेल्थ, स्ट्रॉन्ग बॉडी, सब कुछ, यू नो, एट ऑल लेवल्स यू विल बी एन इंटेग्रेटेड पर्सनालिटी एंड होलिस्टिक, यू नो, लिविंग विल बी देयर. So that was the presentation with some of the glimpses of the reviews. I'll finish and hide the presentation so that we can interact and I can talk more. So these are some of the reviews online which have been put by one is a writer, I think Kavita Nautiyal, and other reader. And then, yes, I would, before I, this is not about my book, but I just want to say, when I'm talking about value-based, human values, ethics, dharam, and this was very early, I had, it was just that I was, you know, hooked to, I was fond of learning Indian philosophy with no, you know, training in Sanskrit, so I did my master's in Sanskrit lately. So, क्योंकि मैं उसमें से निकाल के अपने students जो master's के हैं उनको I want to give. But now we have NEP, which is National Education Policy, it's going to be put in place, and every you know institution, every organization has now lately turned to value based education. Because again, I'm reminded of कि हम 80s 90s में हमने देखा था कि IQ को बहुत तवज्जो दी जाती थी. IQ कितना है इसका, IQ कितना है, इसको रखो कॉर्पोरेट में. ये उसके बाद लगा कि नहीं, IQ से तो लोग डी रेंज हो रहे हैं. हाँ, लोगों को छुट्टी नहीं दे रहे हैं बॉसेस, IQ बिकॉज प्रॉफिट बियरिंग है. फिर EQ का जमाना आ गया कि नहीं, यू हैव टू बी इमोशनल बैलेंस भी होना चाहिए. अगर किसी को घर में जरूरत है, उनको छुट्टी दो, ये नहीं कि आप अपना प्रॉफिट देखिए. हाँ, सो उसके बाद धीरे धीरे हमारे पास और क्यूज, मीन्स क्वेश्चंस, जिसे आप मेजर करते हैं. तो उसके बाद सबको रियलाइज हुआ, HRD डिपार्टमेंट्स बन गए 90s में. फिर हमारे को रियलाइज हुआ कि नहीं, BQ इज इम्पॉर्टेंट, बॉडी इज इम्पॉर्टेंट, हेल्थ इज इम्पॉर्टेंट, सोशल क्यूशन क्वेश्चन इज इम्पॉर्टेंट. नाउ वी हैव लाइंड अप क्यूज कि नहीं, सारे पैरामीटर्स आप देखोगे, वी वॉन्ट अ बैलेंस्ड एम्प्लॉय, वी डोंट वॉन्ट अ डीरेंज्ड एम्प्लॉय. सो whether it is school framework, you know, curriculum framework that is set by NCERT, UGC ka hai, AICT ka jo hai body, engineering departments ki jo head body hai, unhone sabne booklets aur essential components nikale hai, and NEP is bringing in value added courses which have quite a good weightage in the whole, you know, degrees which are going to come now, right? UNESCO has also brought in, you know, such guides for the global peace. So value-based education is likely to help the nation fight against all kinds of prevailing fanaticism, ill will, violence, dishonesty, corruption, exploitation, and drug abuse. Means, ऊपर से जितने मर्जी डायरेक्टिव आ जाएं, पेरेंट्स जितना मर्जी कह लें, लेकिन जब तक हमारे बच्चों की ब्रिंगिंग अप इस समझ से नहीं होगी, मुझे लगता है कि it is very difficult to tide over all the abuses we are facing with. Violence and drug abuse and all. So this is just the information about the book, and I'll just exit from here, and then we can talk. Yeah. I hope it made some sense, but I'm open to any sort of interaction we want to have. Oh, hello, Jee, namaskar, sir.
सर आप म्यूटेड हैं प्लीज अनम्यूट कर सकते हैं बहुत अच्छा लगा थैंक यू सर बहुत अच्छा लगा आपके यहाँ पे तो हमें आदत किससे मिले थे लकी फ्री थे आज कमले मीनू मैम का एपिसोड भी लेंगे आपके व्यूज गुड फॉर मी सर पलव जी हैज आस्क्ड अबाउट द बुक सो आई विल रिक्वेस्ट अरुण जी मैं एक पोस्टर अरुण जी के साथ शेयर कर दूंगी उसके पास QR कोड है so with all the information where you can buy and I'll be glad so wo main arun ji ke sath share kar dungi and he will post it thank you Veena ma'am yeah anybody else arun ji anything I would like to call one by one I think everybody wants to speak something about it lekin pehle alok sir kuch keh rahe the to main alok sir ka bahut swagat karta hu and it is really a pleasure to see you sir here and shayad is din ka hame bahut der se intezar tha ki aap join karenge मैं सभी से कहना चाहूँगा कि श्रीवास्तव साहब हमारी यूनिवर्सिटी का एक बड़ा नाम है बहुत सारे रिसर्च का इनका एस्पेक्ट है और जो टॉप के हमारे साइंटिस्ट्स हैं मतलब सर का नाम उसमें आता है तो वी आर वेरी हैप्पी टू हैव हिम अमंग विद अस सर आप कुछ कहना चाहते हैं अरुण जी मैं बस एक नॉर्मल शिक्षक हूँ टीचर दैट इज हाउ आई ये भी मैं कहता हूँ कि आप जैक ऑफ मेनी master of none but master of man the day I say I'm master of God I'm telling you so this is what we have to inculcate in our students that we should be I thought of Vishakhapatnam just 10 days back aur hame bulaya gaya school mein bachchon ko motivate karne ke liye to sabse bada issue jo aa raha hai ye to thi ki value based tradition mein hum to scientists log ke bare mein batate hain na ki science related hum poochte the ki तो वहाँ पे बोले गया स्कूल वालों ने बोला कि आप मोटिवेट करें बच्चों को कि दे शुड थिंक ऑफ टेकिंग साइंस एज वन ऑफ देयर करियर तो सब लोग आते हैं ना तो हमें स्टोरी सुनाई और बताए हाउ डज अ साइंटिस्ट एक्चुअली थिंक वही दिखाना है द थॉट प्रोसेस ऑफ अ साइंटिस्ट इट्स नॉट कि जॉइन केमिस्ट्री यू जॉइन फिजिक्स दैट इज स्टुपिडिटी यू हैव टू टेल हाउ अ साइंटिस्ट फील्स लाइक तो उसमें सबसे बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ ये था कि जो मोटिवेशन के साथ में नीति मैं बोले वैल्यू बेस्ड वो वैल्यू बेस्ड तभी आएगा जब हमारे जैसे लोग नीचे उतरेंगे आप जैसे लोग नीचे उतरेंगे और बताएंगे ना बच्चों को खाली बुक्स आपने बोला ना NGO को रख लिया है गवर्नमेंट ने ये कर दिया देन दे हैव टू बी मोबिलाइज्ड एंड दे हैव टू गो इन पर्सन जस्ट उसे भी कुछ होगा पोस्टर्स एंड giving some direction you should do this way it's not possible no sir groundwork karne ka hai sir this is a time that we have to as you have said groundwork karne hame apne AC se bahar nikal ke kaam jo arun ji jaise karte hain waise karne ki zarurat hai aur hamare party mein aapko pata hai ki how drug abuse kitna zyada ho gaya hai aur bachchon ko ghar se family support nahi mil rahi hai ji ji फैमिली सपोर्ट इसलिए बच्चों को पता ही चलता जाना कहाँ है सो आई थिंक एज एन इंस्टीट्यूशन एंड वी आर पार्ट ऑफ सच अ गुड लैविश इंस्टीट्यूट यहाँ पे यूनिवर्सिटी हमें तो करना चाहिए ऐसा मैम वैल्यू एजुकेशन की आप जो बात कर रही थी उसमें हमारे पूर्वज जो हमारे जो वाइज लोग थे उन्होंने कितने जब आप जानते हैं सब बहुत सारी पुरानी कहानियाँ जो हम सुनते थे अपने नानी से दादी से वो मिस कर रहे हैं बच्चे उनको भी तो लाओ अगर वैल्यू बेस्ड एजुकेशन लाओ तो क्यों उस करिकुलम में ला रहे हैं स्टोरीज को आप जो बोली ना सेल्स प्ले इम्पोर्टेंट रोल आप विश्वास नहीं कीजिएगा मैं एक प्रोफेसर के साथ घूम रहा था जर्मनी में एंड ही टोल्ड मी द इम्पोर्टेंस उसने ये बताया हमें कि यू नो द स्टोरीज एक्चुअली लिटरली मूव लाइक यू पीपल दे मूव फ्रॉम कॉन्टिनेंट टू कॉन्टिनेंट एंड यू नॉट बिलीव दे आर मोटिवेटिंग पीपल फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड आपने जब कुछ बताना होता है अपने लेबोरेटरी वर्क के लिए कहानी के जरिए ही बताएंगे नॉट फिक्शनल कैरेक्टर्स बिकॉज स्टोरीज आर द ग्रेटेस्ट मेटाफर्स फॉर आवर लाइव्स हम हमेशा कहानी ही सुनाते हैं एक दूसरे को कहानी ही सुना रहे आप So we don't realize that how important they are. And secondly, when you were talking about, you know, how they move. So one of my students started researching on Cinderella. So अभी Cinderella का हमारे पास एक you know एक template है ऐसा होता है Cinderella you know she is poor and all and we have 300 and more than 300 versions of Cinderella throughout the world because if I have to state
यस यस बिकॉज फर्स्ट टाइम आई एम लिसनिंग टू दिस मोर देन 300 वर्जंस है क्योंकि अगर मुझे सिंड्रेला को यहाँ पे दर्शाना है स्टेज करना है तो मैं सिंड्रेला को जो ओरिजिनल है उसमें नहीं करूंगी मुझे कैरेज में मदर आती है मैं उसमें कुछ अडेप्टेशन करूंगी यहाँ पंजाब का कोई गाँव है जैसे विलेज इन पंजाब सो वहाँ पे जो मेरी सिंड्रेला ने स्कर्ट नहीं पहनी होगी ना वहाँ पे उसने सलवार कमीज और वो पहना होगा तो वो बिकम्स अ डिफरेंट वर्जन सो वी हैव मोर देन 300 given by Maria Tatar, who's a, you know, she's an illustrator in children's literature. So 306 kareeb humare paas versions hain. So they never die. They have, that's why I said it's an eternal medium. Storytelling is an eternal medium. So it's wonderful that we, but yes, it's a time that we have to gear up and take the students out of the mobiles and teach them that it is a right. Yes, 306 for you. People, I know the importance you have. NEP जो है, खाली लिख देने से नहीं होगा. Actually, I was with this Haryana government के किस्मत education वाली अध्यक्ष समिति बनी थी. So I told them, train the teachers. Forget about my books for 2,000 crores and all that. Don't do that. But first train the teachers. Because हम लोग का सबसे बड़ा problem है वही है. Teachers जो है They are not motivated themselves. तो वो भी एक बहुत बड़ा problem है. जी मैं लेकिन जितनी ये सारी बातचीत हुई और उसमें एक बात मैं जरूर कहना चाहूंगा जी जी तो आलोक सर ने एक बात जहां से शुरू करी थी मैं उससे सहमत नहीं हूँ बाकी सब चीजें मेरे को ठीक है सर ने नॉर्मल शिक्षक कहा था तो शिक्षक और नॉर्मेलिटी मतलब दोनों को एक साथ मिलाना थोड़ा सा मतलब शिक्षक तो हमेशा आदर्शवादी रहता है तो आदर्श ही मानते हैं हम शिक्षकों को तो नॉर्मल वर्ड जो है एक ऑडियंस के साथ जोड़ना तो ठीक हो सकता है लेकिन शिक्षक के साथ जोड़ना और सर जैसी हस्ती के साथ जोड़ना तो मैं बिल्कुल भी मैं इतना गुस्ताख नहीं हो सकता और जी तो इसके साथ हम कड़ी में आगे बढ़ते हैं हमने सुना अभी बहुत दो शिक्षकों में आपस की जो बातचीत हुई उसमें से बातचीत ये निकल के सामने आती है समाज में रहते हुए मनुष्य एक सामाजिक प्राणी होने के नाते उसका बहुत बड़ा दायित्व ये बनता है कि समाज के लिए कुछ ना कुछ करे और जो लोग इस दर्जे पर पहुंच चुके हैं जो लोग आयु में अनुभव में हैसियत में इस दर्जे पर पहुंच चुके हैं उनका ये जिम्मेदारी ये दायित्व उतना ही बड़ा बन जाता है तो जितना बड़ा दायित्व बनता है उतने ही उनको बड़ी कोशिशें करने की ज़रूरत है बहुत ज़रूरत है समाज में जो आजकल की पॉपुलेशन है वो इतनी ज़्यादा हो गई है कि संभालना हर एक बच्चे को हर एक को गाइड करना बड़ा मुश्किल है तो उतने ज़्यादा मेंटर्स की भी ज़रूरत है उतने ज़्यादा शिक्षकों की भी ज़रूरत है तो ये शिक्षकों तक मास तक जन जन तक कैसे पहुंचा जाए ये कहानियों के जरिए पहुंचा जा सकता है स्टोरी टेलिंग के जरिए पहुंचा जा सकता है आम लोगों की भाषा के जरिए पहुंचा जा सकता है यही हमारी आज की परिचर्चा अभी तक हो रही है और उसी की तरफ हम आगे बढ़ते जा रहे हैं तो बहुत सुंदर अभी हमें सुनने को मिला है आगे बढ़ते हैं आर्यवीर खोसला जी की आईडी से जो है प्लीज आर्यवीर अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो अपनी बात कह सकते हैं अभी नमस्ते जी नमस्ते मैं कुसुमा कर्नाटक से बात कर रही हूँ सर जी कुसुमा जी पहले आप बात कर रहे हैं जी जी बताइए आज का सेशन बहुत मुझे बढ़िया लगा मसल क्योंकि मैं भी बच्चों के साथ काम करते कर रही हूँ और कहानी के बारे में अभी पीएचडी कर रही हूँ तो बहुत जानकारी मिला मुझे कहानी कितने मानव के मन में जुड़े होते हैं इसके बारे में मैडम बताया बहुत जानकारी मिला आपका ये सेशन बहुत मुझे फायदा हुआ मैम इसके आप सबको आभारी हूँ जी बहुत धन्यवाद सबका आभारी हूँ जी बता दूँ आपका कहानी किताब हमको चाहिए ये सब कैसे मिलेगा वो सब कुछ हमसे बता दीजिए जी इसकी जानकारी आपको थोड़ी देर में ही हम लोग दे देंगे अभी मैं कोशिश करता हूँ कि चैट बॉक्स में हम उसकी कुछ जानकारी ले लें मैम से या सोशल सब्सटेंस जो ग्रुप है उसके जरिए जानकारी आपको पहुँचा दी जाए मैं पन्नू मैम को भी व्हाट्सएप कर दूंगा तो पन्नू मैम के जरिए भी वो जानकारी मुझे लगता है कि आप तक पहुँच जाएगी उसके वीडियो सेक्शन में जाएंगे तो आपको वहाँ अब तो हम गिनती भी भूल गए कितने वीडियोस वहाँ पे हैं तो वो सारे वीडियोस जो हैं वो इसी दिशा में हैं जो दिशा अभी आज हम बात कर रहे हैं आपस की भाषा में वो बातचीत है संवाद है और ऐसे संवाद हैं जो हम लोगों को आया समझ वही हमने समाज को आगे बांटने की कोशिश करी और सीखने का एक कोशिश की है आपको तहे दिल से धन्यवाद दे रही हूं बहुत जानकारी मिला मुझे बहुत आभारी हूं आपसे जी जी धन्यवाद धन्यवाद
जी, मैं कुसुमा जी की बात को आगे बढ़ाता हुआ ये कहना चाहूँगा कि शायद हम सब खुद को जीवित प्राणी मानते हैं और कहते हैं हमने ये कर दिया, पर शायद हम भी कहानियाँ हैं आने वाले इतिहास की। हमारी भी कहानियाँ कहीं ना कहीं, कोई हम लोग हाशिए पे होंगे, कोई बुलेट पॉइंट की तरह कहीं लगे होंगे, लेकिन हम भी उन इतिहास के पन्नों में दर्ज हो जाएंगे। जब इतिहास आने वाला समय हमसे पूछेगा कि आप लोगों ने क्या किया था, किस तरह का समाज था, जैसे आज कहते हैं कि एक पुराना समाज था, उसकी विचारधारा ये थी, तो जब विचारधारा की बात की जाएगी उसमें हमारा जिक्र नहीं होगा, चाहे हम इत्यादि बन के आए, चाहे आदि बन के आए, चाहे हमारे नाम से आए, वो उस समय के जो भी आएगा वो हमारी भी कहानियाँ होंगी। तो जब हम इस कहानी का किरदार हैं या वो कहानी है, तो क्यों ना इस कहानी को बड़ा खूबसूरत तरीके से लिखा जाए। यही हम आज की बातचीत को आगे बढ़ाते हैं। इसके साथ KS जी की ID से जो है, अगर वो कुछ कहना चाहते हैं तो आप माइक ऑन कर सकते हैं। मैं एक दो सेकंड रुकूंगा और उसके बाद फिर आगे बात करूंगा। कुछ कई बार कुछ बच्चे जुड़े होते हैं तो वो अपना नाम पुकारे जाने पर बात नहीं करना चाहते हैं, वो कोई बात नहीं, मैं समझता हूँ। जिसका नाम पुकारा जाए अगर वो बात नहीं करना चाहता, माइक ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। पल्लव सर, आप अभी कुछ इंटरेक्शन कर रहे थे, आप कुछ कहना चाहेंगे? पल्लव मुखर्जी एक ऐसा नाम है जो थिंक टैंक, जिसको हम बोल सकते हैं पूरे हमारे चंडीगढ़ का ट्राई सिटी का, जिसमें वो काफ़ी एक्टिव रहते हैं। पल्लव सर, अगर आप कुछ कहना चाहेंगे प्लीज़ माइक ऑन कर सकते हैं। जी, जब तक वो अपना माइक शॉर्ट करते हैं, हम आगे, आज सचिन राणा जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सचिन सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के सेशन में, कैसे हैं आप? हेलो, नमस्कार। नमस्कार सर, नमस्कार। बहुत भला लगा सर आपको यहाँ देखकर। आप जैसे एक शिक्षक, जैसे आप बहुत सारे लोगों को चिंगारियाँ लगा रहे हैं, जो एक चिंगारी की आज ये जो आज हम सब इकट्ठा हैं, तो कुछ कहिए आज आपको कैसा लगा, क्या आप कहना चाह रहे हैं? जी, बहुत बढ़िया लगा। मेरे हित की काफ़ी नेताओं को जो सारा यूज कर पाते, अच्छी से बात नहीं कर पाते, या कोई अच्छे से ये नहीं माध्यम से कैसे बताई जाए, इसका बताया जाए, जी बिल्कुल बिल्कुल। ये हमें ऐसा ही किया जाना चाहिए कि आम आदमी की भाषा में कहानियों के जरिए मानस तक, जन जन तक ये बात चेतना पहुंचानी चाहिए। चेतना जितनी ज़्यादा पहुंचेगी उतना ही ज़्यादा अच्छा होगा। बहुत धन्यवाद सचिन सर आज जुड़ने के लिए भी। मतलब सर, अगर केवल आपने की हिल गई थी, आपने मैसेज किया, अगर आपका माइक अब ऑन हो गया तो आप माइक ऑन करके बात कर सकते हैं। इसके बाद हमारे साथ कड़ी में मीना मैम का नंबर है, और मीना मैम को मैंने इसलिए पहले ऊपर नहीं रखा, मैं चाह रहा था कि पहले सारी बात सुन लें, क्योंकि मीना मैम बहुत अच्छे स्टोरी टेलर हैं, एंड शी हैज बीन वर्किंग एज ए यू नो मल्टीफेसेट पर्सनैलिटी। तो मीना मैम, आप ही अपना माइक ऑन करके और बातचीत का आगाज करें, आप ही करें बात। ओके, माय टर्न। पहले तो धन्यवाद, आप इतना काम कर रहे हैं तो हम क्या कहते हैं हिंदी में, स्फूर्ति मिलती है और करने के लिए, इतना तो मैं कह सकती हूँ। तो एंड इट्स सच अ गुड प्लेस टू मीट एवरीबॉडी एंड सी आई थिंक टैंक, जैसे अच्छे अच्छे लोगों के साथ जुड़ जाते हैं हम, तो उससे सचमुच बहुत प्रेरणा मिलती है। और ये जो क्वेश्चंस है ना आपने बताया कि व्हाट आर वी डूइंग, तो दिस इज वन क्वेश्चन आई टेल द चिल्ड्रन आल्सो, व्हाट आर वी डूइंग मींस हु एम आई, व्हाट एम आई डूइंग फॉर सोसाइटी, व्हाट एम आई डूइंग फॉर माय सेल्फ, नहीं ये क्वेश्चन नहीं आता है अपने गीता चैप्टर्स में, व्हाट एम आई डूइंग फॉर अदर्स, यही क्वेश्चन आता है। तो ये जो क्वेश्चन बार बार खा लेता है कि टाइम खत्म ना हो जाए, कुछ करे करे। एंड स्टोरी टेलिंग इज अनदर थिंग, ऑफ कोर्स आई एम वेरी पैशनेट, पद्मिनी आल्सो नोज एंड अरुण जी आल्सो नोज, कि आई गो टू द गवर्नमेंट स्कूल्स, वहाँ पे जो बच्चे आते हैं दे कम फ्रॉम अ वेरी वेरी डिफिकल्ट समटाइम्स सिचुएशंस, तो उनको ज़्यादा ज़रूरी होता है कि ये स्टोरी टेलिंग एक बाम की जैसे है, एक लेप के जैसे है, इतना पकड़ में आए हैं वो बच्चे कि मैं अगर गेट के अंदर चली जाऊँ
तो दे कम रनिंग लीविंग देयर क्लास एंड कमिंग एंड टेलिंग मी कि हाँ भाई स्टोरी टेलिंग टीचर आई है. आई हैव टू शाउट एट देम एंड टेल देम टू गेट बैक इनटू देयर क्लासरूम एंड सी व्हाट द टीचर इज टीचिंग. सो दिस इज नॉट अबाउट मी बट दिस इज अबाउट द स्टोरी टेलिंग हाउ इट हैज बॉन्डेड अस. सच में मुझको रोना आता है कभी कभी इतना प्यार देख के उसको कि स्टोरी टेलिंग ने उनको इतना अच्छा सा ये किया है. सो मीनू मीनू जी आई हैव टू बाय योर बुक. पद्मिनी यू हैव टू गेट द बुक फॉर मी. या श्योर मैम. आई एम योर वेरी वंडरफुल. एंड अलोक जी यू कैन नॉट बी द ह्यूमिलिटी शोज व्हेन यू रीच दैट स्टेज. The humility shows, so you cannot say you're a normal teacher. So your humility shows who you are. इतना ही है. जी, तो बहुत ही बढ़िया मुझे लगता है यहाँ संवाद है शिक्षकों का. मैं एक ऐसी प्रसन्न आत्मा हूँ जिसको इन सब शिक्षकों को सुनने का मौका मिलता है. तो मैं ब्लेस्ड हूँ मुझे लगता है इस बारे में. तो इसके साथ हम विक्रम जैतका जी की तरफ चलते हैं. सर आप कुछ कहना चाहेंगे तो प्लीज़ अपना माइक ऑन कर सकते हैं और अगर वीडियो में ऑन कर लेंगे साथ में तो भी बहुत अच्छा रहेगा. वीडियो ऑन है. वीडियो ऑन किया सर ने. वीडियो भी ऑन है. अब माइक भी शेयर ऑन है. आवाज आ रही है मेरी ठीक? जी बिल्कुल. मैं तो सिर्फ बेसिकली मैकेनिकल मशीनें ठीक करने वाला आदमी हूं पर मैंने सोचा मैं कुछ एजुकेशन के लिए कर सकूं तो स्टोरी टेलिंग तो बहुत अच्छा है एक फॉर्म है पर मैंने जो फॉर्म पकड़ा मैंने एक्टिविटी का फॉर्म पकड़ा ड्यूरिंग कोविड के टाइम में. मेरा कोई कनेक्शन किसी स्कूल से नहीं है तो मैंने सिर्फ वहाँ के प्रिंसिपल्स के ईमेल एड्रेस लेके कोई 25-30 स्कूल्स को एक्टिविटी शुरू की और बड़ा अच्छा रिस्पांस मिला बच्चों का. मतलब एक एक एक्टिविटी अगर 8-10,000-5,000 बच्चे करें वो तो बहुत अच्छा लगता है. जैसे मैंने आज एक एक्टिविटी भेजी है टीचर्स को कि कोई फ्रीडम फाइटर या मार्टर की बच्चे एक फोटो सी बनाए पेंट करें खुद अपने आप और उसके ऊपर उसके नीचे एक पैराग्राफ कैलीग्राफी में लिखें क्योंकि कैलीग्राफी एक आर्ट है जो हम बहुत सारे भूल गए हैं और जब से कंप्यूटर शुरू हुआ जब से प्रिंटिंग शुरू हुआ तो बिल्कुल ही उसने नुकसान कर दिया. तो इस तरह से मैं अलग अलग एक्टिविटी बच्चों से करवाता हूँ whether it is traffic safety or it is learning from internet. एक तो ये मेरी एक्टिविटी है. दूसरा मैं करता हूँ मेरे पास एक बच्चा सुबह आता है जो कभी स्कूल नहीं जाता. मैं बड़ा हैरान था कि ऐसे भी बच्चे हैं जो स्कूल में एडमिशन हो गई और स्कूल जाता ही नहीं. तो वो मेरे पास अब बड़ा रेगुलर है. ही इज़ नेवर एबसेंट. ही ऑलवेज कम्स. और धीरे धीरे प्रॉब्लम उसकी ये मैंने देखी है कि चंडीगढ़ में मॉडल स्कूल शुरू कर दिया हमने. मतलब मॉडल स्कूल मतलब साइंस भी इंग्लिश में मैथ्स भी इंग्लिश में और यहाँ तक कि अगर उनका दिल करे तो हिंदी भी इंग्लिश में ही पढ़ाएंगे. सो उस एनवायरनमेंट ने जिस बच्चे ने घर में जिसकी माँ बर्तन धोती है जिसने कभी इंग्लिश का वर्ड ना सुना ना कहीं रेफरेंस उसकी ज़िंदगी में आया उनको आप साइंस और मैथ्स और सब कुछ पढ़ाएंगे तो बच्चे पढ़ाई से भागेंगे. और ये उन बच्चों को अब भी वो उसी स्कूल में है और टीचर्स के पास गया टीचर भी परेशान है कि वो कैसे साइंस मैथ्स के सवाल उनको इंग्लिश में कराएं. ये बहुत विडम्बना सी है. और आप हैरान होंगे कि हिंदी के स्कूल में बहुत कम रह गए. ये मॉडल स्कूल चंडीगढ़ में बहुत सारे हैं जहाँ बच्चों को एडमिशन मिल जाएगी. हिंदी मीडियम स्कूल में उस बच्चे को नहीं मिल रही एडमिशन. तो अब हम वो मेरे पास आते हैं और हम उनको कोशिश करते हैं 3-4 बच्चे और भी आते हैं कि हर बच्चा सेल्फ लर्निंग सीखे. और अगर बच्चे वो सेल्फ लर्निंग सीख लें तो उससे उत्तम कोई चीज़ नहीं है. कभी उन बच्चों को सेल्फ लर्निंग काफ़ी बहुत आई वाज शॉक्ड एट देयर प्रोग्रेस इन सेल्फ लर्निंग. उनके पेरेंट्स इतने गरीब हैं कि उनको खाना नहीं दे सकते बट ये बच्चे सुबह खाते हैं और रात को खाते हैं. कभी दिन में मैं देखा ये कहीं कोई लगा लंगर तो वहाँ खा के आते हैं. उनका एनर्जी लेवल ही डिफरेंट हो जाता है इन बच्चों का आफ्टर दे हैड अ मील. येट देयर पेरेंट्स टेक आउट 2,000 rupees फॉर एवरी चाइल्ड. और उसके जिसके 3 बेटे तो 6,000 महीने उनके ट्यूशन पे लगाते हैं.
And now those children have realized that self-study for them is most important. So, उन्होंने सबने ट्यूशन छोड़ दी. मैंने नहीं किसी को कहा ट्यूशन छोड़ो, पर वो खुद पढ़ना शुरू कर गए और उनसे अपना आत्मविश्वास बढ़ता है. And there is tremendous improvement I found. Yeah, I would like to say something. May I? हाँ जी. नहीं, आप सर जो कह रहे थे ना उसी में, बिकॉज यहाँ पे स्टॉनवर्क्स अलोक जी जैसे और आप जैसे बैठे हैं, मेरे दो तीन पास्ट एक्सपीरियंसेस आर देयर. एक तो जो आपने कहा मिड डे मील मिलता है उनको, और फ्री है उनको यूनिफॉर्म और स्कॉलरशिप मिलती है. लेकिन दूसरा में ये मेरा ज़्यादा कंसर्न यहाँ पे है कि जो मॉडल स्कूल्स या जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं वहाँ के डायरेक्टर्स होने चाहिए, प्रिंसिपल भी होगा कि वहाँ पे जो टीचिंग एनवायरनमेंट है कैसा है, टीचर्स कितना पढ़ाते हैं, क्लास में कितना करते हैं. क्योंकि मुझे पता है उनके, जैसे आपने कहा जो लेबर्स के बच्चे हैं वो 3,000-5,000-8,000 के लिए हैं, जिसमें वो बच्चों के लिए ट्यूशन फी मीन स्कूल ट्यूशन फी प्लस प्राइवेट ट्यूशन फी वो देते हैं. उनको बेचारों को कुछ नॉलेज नहीं होता है और रिजल्ट में कंपार्टमेंट आती है, पैसा कहाँ जाता है. सर लेटली मैंने पेपर चेक किए MDU, नॉट टॉकिंग अबाउट मास्टर्स. मैंने जब MDU के पेपर चेक किए, नॉर्मली मैंने इवैल्यूएट, मेरा कुछ कंसर्न नहीं होता कितने पासिंग मार्क्स हैं, क्योंकि मैं मार्क्स देती हूँ जिससे एक ज़्यादा मुझे लगता है ज़्यादा हो जाएगा, एक कम होगा तो मुझे लगता है कि डिजर्विंग नहीं है. तो आई गो बाय दैट. लेकिन जब मैंने MTU रोका, लॉ के पेपर चेक करे, तो सारे बच्चे फेल हो रहे थे. फिर जब मैंने 20-25 पेपर चेक कर लिए, मुझे लगा प्रॉब्लम सिस्टम में स्टूडेंट्स में नहीं है कि जो टीचर्स ने पहले तो पढ़ाया नहीं है यूनिवर्सिटी में होते या कॉलेजेस में होते, अगर पढ़ाया है तो क्वेश्चन पेपर में ध्यान नहीं दिया कि हम वही पूछ रहे हैं कि जो बच्चों को आ सकेगा. मैंने कहा मैं बच्चों को फेल करूंगी, बच्चे घर में जाके बोलेंगे हमने तो पेपर अच्छा किया था, इवैल्यूएशन, माँ बाप और फेलफुल बनेंगे और इवैल्यूएशन के पैसे खराब होंगे, और अगर मैं पास कर दूंगी तो भी उनको कोई फायदा तो नहीं होने वाला अगर पासिंग मार्क्स मिल भी जाएंगे. मतलब फॉर द फर्स्ट टाइम आई वेंट बैक एंड इवैल्यूएटेड ऑल द शीट्स विद दिस मेंटालिटी कि वो बेचारे गरीब माँ बाप का तो मैं पैसा बचा लूँ इवैल्यूएशन का. तो ये स्थिति है जहाँ पे मुझे लगता है कि आप लोग जाते हैं मीटिंग्स होल्ड करते हैं, तो मुझे लगता है कि प्रिंसिपल और एजुकेशन के जो हेड्स हैं डायरेक्टर्स होने चाहिए टीचर्स कितनी कामयाब है रिजल्ट लाने में. सॉरी फॉर इंटरप्शन बट आई वाज वेरी मच कंसर्न एंड आई सॉर्ट ऑफ इंटरवीन एंड स्टफ. मैम मुझे तो गवर्नमेंट स्कूल के टीचर काफ़ी अच्छे लगे, उनकी पढ़ाई अच्छी है, बुरे नहीं हैं, वो सारे अच्छे हैं. मैं टीचर्स को जाके मिलके भी आया, आई फाउंड देम क्वाइट गुड. ओनली प्रॉब्लम है जिस बच्चे ने कभी इंग्लिश का वर्ड नहीं सुना उसको आप साइंस और मैथ्स भी इंग्लिश में पढ़ाते हैं तो वो उनके उनके हाथ से टीचर के लिए इज बियॉन्ड द टीचर्स कैपेसिटी एंड इज बियॉन्ड द स्टूडेंट्स. ये जो भी चर्चा हुई है ये बिल्कुल मेरा कोर एरिया ऑफ वर्किंग है. इसमें से बहुत सारे इश्यूज हम लोगों ने एड्रेस करके कुछ मॉडल्स भी बनाए हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ये आज की चर्चा हमें कहीं ना कहीं कंटेन करनी पड़ेगी. मतलब मैं इस विषय पर कितना कुछ कह सकता हूँ, अगर आप मैं इसमें से एक एक सिंगल सिंगल पॉइंट पर बोलूँ तो पूरा पूरा लेक्चर है, पूरा पूरा सेशन है उस पर बात करने के लिए. तो कहीं ना कहीं तो दिशा देनी पड़ेगी, और जो मेरा काम है मॉडरेटर के तौर पर, तो मैं इस बार एक बार इस विषय को एक बार रोकते हैं यहीं पे और एक दो और लोगों से बातचीत करते हैं, फिर हम एक बार दोबारा कोई तय करेंगे कि ऐसी डिस्कशन और की जाए. तो इसको ये खूबसूरत मोड़ देते हैं कि इस विषय पर और बातचीत की जाएगी, लेकिन अगली बार किसी तरह से जहाँ की स्ट्रक्चर मोड में बात की जा सके. ऐसे सिर्फ कह देने भर से हल नहीं निकलता, समस्या है ये हम सब सहमत हैं, लेकिन हल क्या है, सोल्यूशन क्या है, उसकी तरफ हम जाएंगे. तो वीना मैम ने हाथ खड़ा किया था, लेकिन वीना मैम मुझे एक सेकंड दीजिएगा, उससे पहले आर्यवीर खोसला जी का हाथ वो ओपन क्यू में है, तो मैं आर्यवीर खोसला जी के आईडी से जो है, सर सर आपका स्वागत है, आप क्या कहना चाहते हैं जरूर कहिए. सर एक्चुअली मैंने था आई गॉट अ लिंक फ्रॉम माय फ्रेंड्स जूनियर टू इंडियन लाइब्रेरी का, ही इज अ मेंबर ऑफ दैट जी. एनी हाउ I thought that this would be something related to children, but this is something related to teaching of children or education of children. मेरा background IT industry से है, मैं चंडीगढ़ का IT head भी हूँ. तो and somehow you know I was not from education background per se. जी. But during COVID क्या हुआ, some events happened. तो ये तो
वी गॉट अ ब्रेक फ्रॉम आवर रेगुलर वर्क लाइक आईटी वर्क से जब हमें ब्रेक मिला वी गॉट टू लुक अराउंड कि फ्री टाइम कभी आईटी वाले के पास है दैट इज द टाइम मैं क्लियर फॉर रनिंग ऑन द ऑन चंडीगढ़ स्ट्रीट्स एंड वी थॉट दैट वी वर लुकिंग अराउंड फॉर सोसाइटी कि सोसाइटी में चार लोग जब बैठते हैं तो ऐसे आई मीन इश्यूज डू क्रॉप दैट इज द टाइम आई गॉट इंस्पायर्ड यू नो गेट इनटू एजुकेशन स्ट्रीट सो नाउ हमारी एक एनजीओ है एक नूर फाउंडेशन करके एंड व्हाट वी डू इज वी हेल्प रिहैबिलिटेट और जो स्टूडेंट जिन्होंने स्कूल छोड़ दिया है दो स्टूडेंट हु हैव लेफ्ट स्कूल फॉर वेरिंग रीजंस कोई डिसइंटरेस्टेड है बिकॉज ऑफ देयर फाइनेंशियल बैकग्राउंड्स और सोशल बैकग्राउंड्स हम उनको रिहैबिलिटेट करते हैं वी इनकरेज देम टू गो बैक टू स्कूल एंड उसकी वेबसाइट भी अगर आप देखेंगे इट इज ikn.or.co.uk सर आप प्लीज चैट में टाइप कर दीजिएगा हम सब नोट कर लेंगे और मैं रिकमेंड करता हूँ कि जो ऐसे इनिशिएटिव्स हैं उनकी ज़रूर आप पहुँच बनाइए और जो सोशल सब्सटेंस है वो यही काम करता है हमारा हम खुद को उस जो बड़ा हार है उसका एक धागा समझते हैं जहाँ इतने मोती अलग अलग जगह पर काम कर रहे हैं तो मोती को एक कहीं दिशा में लाना भी तो ज़रूरी है ना तो हम वही सोशल सब्सटेंस का एक धागा है तो जो चैट में सर ने अभी एक हमें लिंक भेजा है अभी सर पहुंचा नहीं है हम लोगों के पास चैट बॉक्स में जो लिंक आएगा प्लीज़ आप उस लिंक को देखिएगा तो जो इनिशिएटिव सर बता रहे हैं कि जो ड्रॉप आउट्स हैं उनके बारे में क्या इनिशिएटिव लिया गया है ये ikn.org लिंक आ चुका है चैट बॉक्स में तो आप उस वेबसाइट पर ज़रूर देखिएगा और अपना जो भी कॉन्ट्रीब्यूशन हम लोगों का हो सकता है वो करेगा मैं एक चीज़ यहाँ पर और कहना चाहूँगा सर एक्सटेंड कर रहा हूँ आपकी बात को चंडीगढ़ में एक हम बहुत सारे स्कूलों के साथ काम करते हैं तो एक स्कूल है सेक्टर 49 में डिटेल में ओपन पब्लिक में नहीं बताना चाह रहा कि भाई कौन सा स्कूल है एग्जैक्टली लेकिन उसका नर्सरी विंग एस्टेब्लिश हो रहा है तो मेरा ये अपील है सभी से अगर कोई उस नर्सरी विंग को एस्टेब्लिश करने में हम लोगों के साथ जुड़ना चाहता है तो अभी वो सारी रिक्वायरमेंट्स हमारे पास है हम चाहते हैं कि उसकी वॉल्स को पेंट कर दिया जाए और अगर आप कुछ पेंट स्पॉन्सर कर सकते हैं या आर्ट्स को स्पॉन्सर कर सकते हैं तो हम बहुत खूबसूरत वहाँ वॉल्स बना सकते हैं उन बच्चों के लिए उनको फर्नीचर की ज़रूरत है चाइल्ड फ्रेंडली जो टॉयलेट्स हैं पहले अभी वो हाई स्कूल है तो उसका नर्सरी विंग अभी बन रहा है तो बहुत सारा एक्सपेंडिचर उसमें इन्वॉल्व है कुछ हद तक गवर्नमेंट भी कर रही है लेकिन अगर उसको पब्लिक के साथ भी थोड़ा सा हम लोग लेके चल पड़े तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा तो कोई भी क्लब कोई भी ग्रुप अगर उस काम में हाथ बटाना चाहता हो उस प्रोजेक्ट को टेकअप करना चाहता हो तो हमसे ज़रूर संपर्क कर सकता है और बाकायदा सोशल सब्सटेंस का जो मोटिव है वो मैं यहाँ दर्ज कर रहा हूँ ऑन द रिकॉर्ड सोशल सब्सटेंस एक रुपया एक पैसा भी ग्रांट किसी से नहीं लेता है ना ही अप्लाई करता है ना ही हैंडल करता है हम लोग रिसोर्स मोबिलाइज करते हैं अगर आपके पास रिसोर्स है आप कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं हम आपको ऑडियंस बताएंगे वेरीफाइड ऑडियंस बताएंगे आप सीधा उस ऑडियंस तक अपनी बात पहुंचाएंगे तो स्कूल के जरिए भी जो भी आप अगर कुछ नर्सरी विंग को एस्टेब्लिश करने में हेल्प करना चाहेंगे तो आपको बकायदा उस स्कूल का ही रेफरेंस दिया जाएगा उन्हीं के प्रिंसिपल से बात करके आप बाकी चीज़ें एग्जीक्यूट करेंगे इसके अलावा एक चीज़ मैं और कह दूं यहाँ से सर मैं उस चीज़ को पहले नहीं कह रहा था लेकिन बात वहाँ तक पहुँच गई है कि मैं बता भी रहा हूँ इसके अलावा एक स्कूल है जिसमें हम एक वक्त का खाना भी बच्चों को खिलाते हैं मतलब बच्चों के लिए अरेंज करते हैं ताकि उनको एनर्जी लेवल अप रहे स्टार्ट 70 लोगों से हुआ था 250 लोगों का हमारा लास्ट मील था और स्कूल का अनुशासन जो है वो कमाल का सुधर गया है रिजल्ट में बहुत बदलाव है तो एस्टेब्लिश्ड मॉडल्स हैं हमारे तो इन सब मॉडल्स के बारे में और जानकारी लेने के लिए आज 6 बजे भी शाम को आप हमसे जुड़ सकते हैं शाम को 6 बजे मैं ये सारी बातें जो आपको अभी मैंने 2-3 बातें बताई कैसे वेस्ट रेगुलेट होता है कैसे सारी चीज़ें होती हैं तो वो 6 बजे आज मेरा एक सेशन है ऑनलाइन ही सेशन रहेगा लिंक आपके पास ये जो गूगल मीट का आया है इसी गूगल मीट पे ही 6 बजे सेशन होगा तो आप बिल्कुल हमसे जुड़ सकते हैं तो अब मैं फिर दिशा देता हूँ बातचीत को क्योंकि बातचीत 6 बजे भी दोबारा होनी है तो इसी तरफ हम नहीं चलते तो सर आपका आपके बारे में जानकर बहुत अच्छा लगा जो आप इनिशिएटिव ले रहे हैं उसकी हम आपको बहुत बधाई देते हैं आपकी वेबसाइट को ज़रूर मैं भी देखूंगा और कुछ भी काम आगे हो सकता है तो मिलकर भी काम करेंगे और सर मैं एक और चीज़ के लिए आपको करना चाहूँगा आई हैव बीन इन इंग्लिश फॉर वेरी लॉन्ग टाइम ओके सो अगर कहीं मेरी जरूरत हो ऑन सैटरडे संडे आई एम विलिंग टू यू नो हेल्प एनी काइंड ऑफ हेल्प डेफिनेटली आई वुड आल्सो लाइक टू फ्रेंड है जो मिस्टर पापा के पास का एक राइटर जी जी अभी हम यहां पे कुछ इंग्लिश में बात कर रहे हैं मैंने बहुत ज्यादा नहीं सुना बिकॉज एज ए टू मुझे लगा कि ये मेरे सर के लिए है जी जी बट उसमें इनका एक एक राइट एक तो उनका आर्टिकल है अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे दैट इज द ग्रेट इंडियन एजुकेशन लूट जी जी एवरीबॉडी मस्ट सी दिस आर्टिकल मस्ट सर आप ही चैट बॉक्स का यूज करते हो अगर भेज दें तो सब कभी पहुंच जाएगा इनकी भेज हाँ जी हाँ जी उस पर लिंक भेज देंगे तो
और दूसरी बात ये कि यहाँ पे जो चर्चा हो रही है इसमें बहुत सारे पॉइंट्स, अगेन मतलब मैं लालची नहीं होना चाहता कि मैं वो बातचीत यहाँ शुरू कर लूँ, तो मुझे वो फिर इजाज़त दीजिए कि मैं उस दिशा में चल सकूँ। सर आपसे ज़रूर दोबारा इस बारे में आपका पर्टिकुलर मैं बात करके अलग से सेशन भी आपसे अरेंज करने की कोशिश करूँगा। आप प्लीज़ मुझे अपना फ़ोन नंबर भी चैट बॉक्स में लिख के भेज दीजिएगा, सो दैट मैं डेफिनेटली आपसे अलग बात कर सकूँ। जी जी, तो हम बातचीत का विषय आगे बढ़ाते हैं। आप वीना मैम वेट कर रहे हैं क्योंकि वीना मैम का भी उन्होंने हाथ रेज किया था और वो आगे प्रश्न उनका है। तो मैं एक चीज़ और बता दूँ, हम यहाँ एक बुक भी अभी हमने रिलीज करनी है, तो थोड़ा आप तेजी से चलते हैं। वीना मैम प्लीज़ आप अपना माइक और वीडियो ऑन कर सकते हैं बातचीत करने के लिए। मैं तो अभी भूल गई हूँ, लेकिन ये जो स्टोरी टेलिंग मैं जुड़ी हूँ उसी से, तो ये मीनू जी ने जैसे बताया था कि स्टोरीज ट्रैवल फ्रॉम डिफरेंट सिंड्रेला, जैसे 306 वर्जन्स है। सो फॉर मी आई केम टू नो अबाउट सिंड्रेला एज अ चाइनीज स्टोरी एक्चुअली, एंड दैट इज हाउ द रिसर्च स्टार्टेड। एंड वैसे ही ट्रैवल स्टोरीज डू ट्रैवल, एंड लाइक वी हैव अकबर बिरबल, we have this Nasiruddin Hoja also, and sometimes you see Hoja stories overlapping over Akbar Birbal, so you really don't know which story has come from where, and that is because oral storytelling hi hota tha and people travel, so they take their stories with them. So I really hope that our children of today get back to our value based stories, jaise panchatantra hai, mahabharat hai. What we read, what I was taught of mahabharat was only the story, but today as white haired little person, now we understand the values or the root teachings behind it. Yes, exactly. So age appropriate hota hai, pata nahi kya hai, maturity matlab dheere dheere maturity aati hai ya sirf kahaniyan bachchon ke sath hi judi jati hai, pata nahi. But I'm trying to do this kind of thing in the government schools when I go, that what I have missed as just as a story, as yes. a story no add value to it. जी जी, तो शायद इस वक्त पे हम सभी समझ रहे हैं कि जो जो हमने कमियां फेस करी वो हम चाहते हैं कि दूसरों की ज़िंदगी में ना आए, उसको फिलअप करने की कोशिश कर रहे हैं, बिल्कुल, और यही हमारा सतत प्रयास रहना चाहिए। तो अब हमारा वो हिस्सा पहुँचा है जहाँ मैं पद्मनी मैम से कहूँगा कि पद्मनी मैम आप बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले लोग सर कुछ कहना चाह रहे हैं। और पद्मनी मैम आज हम लोग जो हमारा पत्रिका का जुलाई अंक है वो रेडी है बिल्कुल, आज हम सबकी नज़र वो यहीं पर करेंगे, तो अभी का आगे फर्दर सीक्वेंस ही रहेगा। आलोक सर ने हाथ खड़ा किया, सबसे पहले आलोक सर को इनवाइट करते हैं। सर आप कुछ कहना चाह रहे हैं प्लीज। हाँ, वीना मैम के सुनने के बाद मुझे लगा कि हमने को ये तो आइडेंटिफाई कहा जो गड़बड़ हमारे जनरेशन में, हमारे जो हमारे बच्चे नहीं कर पा, तो आप जैसे सर बोल रहे थे विक्रम, ये जो हम लोग मिशनरी और उन लोग की तरफ गए और मॉडर्न स्कूल के तरफ गए, उसमें हम लोग ने अपना दायित्व भूल गया, हम अपना दायित्व भूल गए और हमने कहा कि हम स्कूल करेंगे, तो स्कूल ने किया नहीं अनफॉर्चुनेटली। तो हम लोग जिस जनरेशन के उसमें हमें लकी थे कि हमें जैसे पता मेरे नाना नानी दादा दादी ने काफ़ी कहानियाँ सुनाई, तो उसके बाद जब थोड़ा बड़े हुए थे तो एक अमर कथा करके पब्लिशिंग हाउस आज के समय में हमने बहुत सारे कैरेक्टर्स के बारे में बताया, जो हमारे पुराने समय के जिन्होंने ये भी काफ़ी किया है जिससे कि हम लोग की मॉरल बिल्डिंग हो सकती है, तो वो सब मुझे मौका मिला। लेकिन अब डिजिटाइज वर्ल्ड है, जैसे घोषणा जी कह रहे थे, अगर उस तरह की चीज़ें अगर हम लोग उसका एक बैंक बना के दे सकें थ्रू नेट और लोगों को प्रोत्साहन दे के तो जुड़े उससे और उनके पेरेंट्स को दे, नॉट द बच्चे, एक्चुअली पेरेंट्स ने ही गड़बड़ किया है इसमें, तो बच्चे वो तो बहुत ही मतलब वरी मतलब ओपन, आप जो देंगे वो ले लें, उस पर रखा है ना बच्चे करने, तो एक तो वो बहुत जरूरी हम लोग को कर रहे हैं। फिर ये तो मुझे लगा कि क्योंकि बातें हो रही थी ये भी मैं आपको कैसे बताऊँ इसके बारे में अपने एक्सपीरियंस। जी बहुत बढ़िया सर, तो डॉक्टर मीनू की किताब जो है बड़ी कामयाब किताब है, और उस किताब का ही ये आज जो उन्होंने टेल नरेट की है उसी का ही ये फल है कि हम इतनी अच्छी खूबसूरत बातचीत कर पाए हैं और अपने अपने विचारों को निकाल पाए हैं। तो हमें सेंसिटाइज करने के लिए डॉक्टर मीनू हम आपको बहुत धन्यवाद देते हैं। और पन्नी से कहूँगा मैम आप प्लीज़ माइक और अपना वीडियो ऑन करके आपने आज के हमारे जो खूबसूरत वक्ता है, खूबसूरत किताब के बारे में, खूबसूरत विचारों के बारे में, आपके जो खूबसूरत विचार है वो कहें। Thank you, Arunji, and very, very grateful to have you, ma'am. Meenu, ma'am, it was really, really enlightening one. And Arunji, I think we should have one bioscope on this kind of a charcha. Maybe we can announce it much ahead, and maybe we can have
those who are interested to join the panel, and we can have a wonderful panel at this. We can submit to the Government of India also, because this is needed at the time, right time. This action also from academicians and from the educators and storytellers and artists, this we need to do it as a concern for the society. I think we should do one. If we'll talk about it later, and we can maybe fix one bioscope on that and invite the panelists, and that will be a nice way of discussion and other things. And secondly, coming to the storytelling part, yesterday also in Hyderabad, the Veenaji had organized. I was supposed to be part of it and I couldn't go, but with other storytellers, Veenaji had a strategic, wonderful thing. We have for the children and for the adults and everyone. It was a nice thing. The response I could read was, I was really feeling very nice. And coming to Alok sir, I actually been brought up with storytelling from my father. And recently we had his sessions also in languages. Veenaji and Arunji had attended. Where we missed, or what we missed, is perhaps somewhere we got carried away. What my goal. If we go back to our own generation, none of us would be from our so-called convent or corporate schools or something. Somewhere we are also from the same government school where we are right now. Perhaps the atmosphere, the way of the school, the functioning was quite different that we see today. And your point is valid, sir. Everywhere the model schools, in irrespective of the region, it's the same. Even in Telangana, even in Andhra Pradesh, even in South India, we have the same problem. One is provide a midday meal. Even some of the schools which provide midday meals, students are not earning enough for the reason that the quality of the food is not good. I agree. No, that is not good. So they want to come. And these children are into, from the childhood, they are been into labor. They are engaged in a labor work because they have the responsibility to earn their livelihood. They're taught with that, and they have to carry away, and they have to contribute to the family, and they have to leave. And of course, it has its own consequences, and we know what, where all they go back and expect the divergence. Third is in the comment, I could see someone mentioning that the children in the village, we have to do something. I didn't read the comment properly, but just scrolling down, I could just see. I have a team of youth from Karnataka, rural back of Karnataka, who have come here. We are going for one youth festival. So I was just training them. The stories with these youth who are coming from the rural background are still intact with them. My son may not have connection, because he is born up in urban society. So he has missed it, but they still have the connection. They know the aspect, their culture, their festivity, their connectivity, what goes when. They can even tell according to the seasons and what happens when and all. They still have retained in a good way. I'm really thankful to them, and I also tell them, this is what you have to have it and pass it on. Don't give up this. So somewhere we in the urban have made them or isolated them. So I think we are to be responsible. That and let's accept that, yes, we are responsible. Let's not push our ego telling that maine ye sab ho raha hai kahan hua hai. Let's first say, admit mere se hua hai, galti maine ki hai, to mujhe dwarne do, fir bachche dwarenge. So this is what we have to make it a point. So this, and again Arunji is here and will be releasing our Putrika. Arunji will tell about that magazine also, and anybody wants to get involved, we welcome them. And it's again, as Arunji was telling about social substance, they may even put it in a function. We want the best thing identified, the people from the artists, from the storytellers, or from different part of view, which is benefiting for the children and the society, and makes the whole thing preserved, promoted, and as we are responsible here in conserving, no more telling that this is a dying art, or this art is no more existence. Let's not do that. They are still in a coma. Let's make them to breathe, give them some medication support or oxygen support, bring them alive, to make them say it is still alive here. Dhara nahi hai, zinda hai, zinda hai, zinda rakhenge. Chahe hum mar jaye, lekin art ko zinda. Yeah, Arun ji. तो ये आज की जो हमारी चर्चा है, इसमें से बहुत सारी सॉल्यूशंस भी हैं. हम लोग बहुत सारी इसमें काम भी कर रहे हैं, लेकिन शायद सबसे बड़ी बात ये है कि संख्या में थोड़े से कम हैं अभी, या संख्या में बहुत सारे हैं बिखरे हुए हैं. तो उनको एक एक जगह पे लाना, एक तरह से लाना, वो पावर बनाना, वो बड़ा ज़रूरी है. ये आज जो पाँच उंगलियाँ हैं, सबकी अलग अलग कमज़ोरी हो सकती है, ताकत हो सकती है, लेकिन जब ये इकट्ठी होती हैं
तो उसकी ताकत एक अलग ही बनती है। तो डेफिनेटली वो इकट्ठा करने का जो प्रयास है वो आज 6 बजे शाम को मैं थोड़ा सा डेमोन्स्ट्रेट करने का कोशिश करूँगा कि आज अभी तक हम लोगों ने क्या कर लिया, क्या आप एज एन इंडिविजुअल कर सकते हैं, लेकिन वो बात 6 बजे तक की। आज मैं आपके सामने एक किताब हमने अभी चर्चा की है और एक मैगजीन हमारा जो आता है मंथली मैगजीन है उसको अभी हम रिलीज़ करने का मौका है। मैं आपकी स्क्रीन पर वो मैगजीन शेयर करने लगा हूँ। हमारा अंक क्या है, उसमें क्या हम करते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। जी, ये हमारी सेकंड एनिवर्सरी है, तो इस सेकंड एनिवर्सरी पे हम लोग ये जो आपके सामने रख रहे हैं, सेकंड एनिवर्सरी मीन्स दैट कि हम लोग 24 अंक अभी तक निकाल चुके हैं पुस्तिका पत्रिका के, तो आपको ये अच्छा लगेगा। नहीं, बायोस्कोप के 24 अंक हो चुके हैं हमारे। मुझे एक मिनट दीजिएगा, मैं ज़रा वो खोल लूँ सामने सो दैट कि मैं आपको वहाँ से दिखा पाऊँ। मुझे बस एक सेकेंड दीजिएगा क्योंकि मुझे खोलने के बाद टैब शेयर करना है। तो हमारी जो पुतलिका पत्रिका है, ये मैगजीन का पर्पज़ ये है कि आर्ट के ज़रिए हम कैसे हेल्थ, एजुकेशन और डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स को इकट्ठा कर सकते हैं। कौन कौन लोग आए हुए हैं आर्ट के ज़रिए एजुकेशन देने में, उन लोगों को एक साथ लाना, वो हमारा विषय है। और इसी के साथ मेरी वो खुल चुकी है, तो मैं यहाँ स्क्रीन शेयर करने की कोशिश करता हूँ। तो ये स्क्रीन मेरी विंडो showing up here. तो मुझे लगता है जो लाइव ऑडियंस है शायद वो वंचित रह जाएगी, वो नहीं देख पाएगी, क्योंकि जो मैं अंदर मीट से शेयर कर रहा हूँ उनको मेरी स्क्रीन शेयर होगी तो वो मीट का नहीं देख पाएंगे। तो लाइव ऑडियंस के लिए उनको फेसबुक ही देखना पड़ेगा, उसके अंदर हम ये अपलोड कर देंगे। तो मैं जो यहाँ की ऑडियंस है उसके लिए किताब यहाँ रिलीज़ कर रहा हूँ और आपको ये किताब यहाँ दिख जाएगी। अभी मैं स्क्रीन शेयर की है मैंने, और ये हमारी किताब है, मैगजीन है हमारी। मैं इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ इसका साइज, ताकि आपको ये पूरी तरह से दिख जाए। उम्मीद है कि आपको ये दिख रही है। We can see. Yes, so this is our front cover. और इसके साथ हम इसमें अलग अलग तरह के साथ लेकर आते हैं आर्टिकल्स, और उन आर्टिकल्स के अंदर बहुत सारी जानकारी रहती है, लेकिन वो और उसके बीच में थोड़ा सा टेक्निकल इशू एक आ रहा है, क्योंकि ये शायद आपको अभी देखने नहीं दे पा रहा हूँ मैं आपको। चलिए, जब तक वो खुलता है तो मैं आगे बढ़ता हूँ। हाँ जी, ये हमारा इंडेक्स पेज है, और उस इंडेक्स पेज में आप देख सकते हैं कि हम वर्ल्ड पपेट्री की बात करते हैं, हम नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के चैलेंजेस की बात करें, इंडियन पपेट्री की बात करते हैं। तो क्या बात करते हैं ज़रा हम देखते हैं। ये हमारे एडिटोरियल कॉलम है, और आप ये खास तौर पे देखिए इस मैगजीन में, इस अंक में हम लोग एक यंग ऑथर, जैसे आज हम किताबों की ही बात कर रहे हैं, डॉक्टर मीनू ने एक बहुत खूबसूरत किताब लिखी जिसके ऊपर चर्चा हुई, तो ये हमारे यंग ऑथर हैं श्री राम जी, जिन्होंने अनन्या श्री राम जी, जिन्होंने दो किताबें लिखी हैं अपनी, और वो दो किताबों के बारे में हमने यहाँ चर्चा की है। ये उनकी दो किताबें हैं, आप देख सकते हैं। और हम स्कूलों में जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको 100% पब्लिकेशन सपोर्ट करवाते हैं, अगर वो ई कॉपी लिखना चाहते हैं, कैसे लिखी जाए, किस तरह पब्लिश कर रहा है, वो सारी सपोर्ट हम उन लोगों को बताते हैं। एंड वी आर ग्लैड दैट कि इट इज़ हैपनिंग नाउ, इट इज़ कमिंग अप। इसी तरह जो डिफरेंट डिफरेंट स्फीयर्स में काम कर रहे हैं लोग, तो उनके बारे में चर्चा होती है। ये एक आर्टिकल है, कहाँ कहाँ किस तरह से हमारे दूर सुदूर इलाकों में भी पपेट्री या आर्ट का इस्तेमाल करके किस किस तरह हमारी विधाएं अभी चल रही हैं, उसके बारे में ये आर्टिकल है। ये इंडियन पपेट्री के बारे में है, किस तरह से शिक्षक भी अपने क्लासरूम में किस तरह से अपनी पपेट्री का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये भ्रांति भी है थोड़ी सी कि कुछ शिक्षक काम नहीं करते हैं तो पूरे पूरे तालाब पे ही नाम लग जाता है कि शिक्षक काम नहीं करते हैं, लेकिन कुछ शिक्षक ऐसे हीरे मोती जैसे पड़े हुए हैं, और उनको भी आगे कहीं लाना, एक प्लेटफॉर्म मिलना, उनकी पब्लिकेशन होना भी बहुत ज़रूरी मायने रखता है। एंड वी आर ग्लैड दैट पुनीत मैम अभी जुड़े भी हुए हैं हमारे साथ, ये उनकी काम है। आप थोड़ा सा अगर थोड़ा क्लोजली अगर आप देखेंगे तो पद्मनी मैम आपसे पूछना चाहूँगा, ये बिल्कुल राइट हैंड कॉर्नर में देख सकते हैं क्या है, जो चप्पल्स बनी हुई हैं, ये आइसक्रीम की कैंडी स्टिक, जो आइसक्रीम खाते हैं, कुल्फी खाते हैं, ये उसकी स्टिक्स हैं। और बहुत सारे हमारे साथी हैं जो मिस्टर सुभाषिस न्योगी हैं, जो अलग अलग तरह के इवेंट कराते रहते हैं। ये हमारे स्कूलों के इवेंट हैं, हम लोग स्कूलों में जाते हैं, ये हमारे वेबिनार्स हैं जिनको हमने स्थान दिया। ये अलग अलग जगह पे जाके किस तरह से हम वो सारी कोशिशें कर रहे हैं जो अभी हमने डिस्कस किया थोड़ी देर पहले। पपेट थेरेपी भी हम काम करवाते हैं, ये उसके बारे में है। ये आने वाले कुछ इवेंट्स हैं जिसकी जानकारी भी दी जाती है, सो दैट कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उन इवेंट्स के साथ जुड़ पाएँ। और इसके अलावा हमारा एक क्रिएटिव कॉर्नर के नाम से भी इसमें होता है
है जिसमें हम एक एक कह दीजिए कि एक सिंबल देते हैं, उस सिंबल के ऊपर लोगों को बनानी होती है अपनी पेंटिंग्स। ये देखिए जैसे पेंसिल दिया गया था उसके ऊपर कितनी खूबसूरत यहाँ पे बना के भेजी है हमें पेंटिंग्स। और ये है बच्चे जो काम कर रहे हैं, बच्चों को भी एक प्लेटफॉर्म देना ये भी हमारा एक प्रयास रहता है। एनवायरनमेंट का साथ हम लोग लेके चलते हैं उनको, फोटोग्राफी वीडियोग्राफी हम उनको सिखाने की कोशिश करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आप देख सकते हैं ये हमारी इस मैगज़ीन में हैं। और इस मैगज़ीन में हम एक ख़ास तौर पर कॉलम रखते हैं वेस्ट टू वेल्थ का, जिसमें अपने घर के आसपास की चीज़ों से कैसे आप वेल्थ बना सकते हैं। तो ये हमारी मैगज़ीन का जो अंक है, ये अंक आपको सोशल सब्सटेंस हमारा जो ग्रुप है वहाँ भी मिल जाएगा। और स्फूर्ति थिएटर की हमारी वेबसाइट है स्टेप आर्क की, तो आप गूगल करेंगे स्फूर्ति थिएटर तो उसकी वेबसाइट पे भी आपको ये अंक मिल जाएगा। और हमारे जितने भी पुराने अंक हैं 24 अंक, जैसे अभी हम बातचीत कर रहे थे 24 अंक आपको मिल जाएंगे वहाँ पे। और ये 24 जो हमारे एडिशंस हैं और उसमें इतनी जानकारी हम लोगों ने इकट्ठी कर दी है वहाँ पे, यानी 24 प्रोफाइल्स आपको मिलेंगी वर्ल्ड पपेट्री की, 24 प्रोफाइल आपको मिलेंगी इंडियन पपेट्री की, 24 हो सकता है ऐसे टीचर मिले जो जगह जगह पे क्या क्या काम कर रहे हैं। और हम पूरा का पूरा उसमें उनकी जानकारी भी देते हैं ताकि आप सीधा संपर्क करके भी उनसे बातचीत करके अपने प्रोजेक्ट्स को आगे बढ़ा पाएं। तो एक सतत प्रयास है जो जियोग्राफिकली हम लोग दूर दूर बैठे हैं उनको ऑनलाइन लाने का भी एक प्रयास है। तो इस तरह का हमारा जो सेशन है बायोस्कोप का सेशन है उसमें हम ये प्रयास करते रहते हैं। तो मैं सभी मेंबर्स को हार्दिक बधाई देता हूँ। पद्मी मैम आपको बहुत हार्दिक बधाई, आज के इस जो हमने मैगजीन रिलीज किया उसकी बहुत बधाई। आप कुछ कहना चाहते हैं? जी आई ऑलवेज एम्फसाइज, जैसे हम हमेशा कहते हैं कि ये क्रिएटिव कॉर्नर जो चैलेंज है वो बच्चों के लिए एक उनको एक मोटिवेशन के लिए उनको एक प्लेटफॉर्म मिले करके, एंड दोज चिल्ड्रन हु पार्टिसिपेट एंड सबमिट देयर क्रिएटिव इमेजेस और अ ड्राइंग, वी आल्सो वी हैव स्पॉन्सरर्स हु आल्सो gift them, so we have something in return so that they can even get some gift of appreciation. So we request that kindly circulate and share this aspect of Creative Corner Kluka so that they explore their creativity, at the same time it gets published in the next edition, and also in return they also get some reward which they can enjoy. So any कोई संस्था हो, कोई व्यक्ति विशेष हो जो बच्चों को सीधा इनाम भेजना चाहता हो तो वही संपर्क कर सकते हैं। इसमें आपको हमें कुछ नहीं देना है, हम कुछ उम्मीद भी नहीं करते। आपको बच्चों के एड्रेसेस दिए जाएंगे कि ये बच्चे का एड्रेस है, ये उसके आर्ट पब्लिश हुई है, सो यू डायरेक्टली कैन सेंड टू दैट एड्रेस आल्सो। सो दिस इज डायरेक्ट टू द यू नो डिजर्विंग पार्टिसिपेंट, तो आप सीधा सीधा भी उनको कर सकते हैं। और हमारा एक मकसद और भी है कि हम कुरियर का खर्चा भी कोशिश करते हैं कि ना किया जाए। तो जो बच्चा जिस शहर का है, अगर उसी का कोई शहर का कोई वासी अपने ही शहर के बच्चों के नाम देना चाहे, उनको बुला के भी देना चाहे, उनके जाके देना चाहे, तो इवन वही सेदर कि भाई ये भी कर लें आप, तो इट इज़ बेटर दैट हम या किसी के पास कोई ऐसी कंपनी का साधन हो, जैसे बहुत सारी ऐसी कंपनी आर्ट की कंपनीज हैं, कोई ऐसा आपके पास साधन हो जिनसे टाई अप हो जाए कि हमें कुरियर ना करना पड़े, कि यहीं बैठे एक जगह पर हमने पैसा दे दिया और वहाँ रिस्पेक्टिव शहर में बच्चा अपना अपना सामान उस शॉप से ले सकता है। तो ये कुछ हमारे कंसेप्ट हैं, अगर किसी के पास हो तो रिसोर्स वो इसमें डाल सकता है। जी तो इसी के साथ मुझे लगता है कि आज का हम प्रोग्राम को समापन की ओर ले चलें। सभी की इजाजत है या कोई कुछ कहना चाह रहा है? मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि अरुण जी को हमने एक ब्लाइंड स्कूल में के हेल्प में अजमाया और उन्होंने इतनी ज्यादा सपोर्ट की कि ब्लाइंड स्कूल वालों ने मुझे रिक्वेस्ट किया भाई अरुण जी को बोले थोड़ा आस्ते कर दे, अब हमारा बहुत सी मकसद पूरे हो गया। प्रवासी से बात हुई जो यहाँ नहीं रहते बाहर रहते हैं, उनको अरुण का मतलब ऐसे नहीं पता था। हमारे यहाँ अरुण का मतलब है सूर्योदय का होना या उसका सारथी, लेकिन उन्होंने मेरे नाम का मतलब निकाला अरन, तो अ अलग कर दिया, रन अलग कर दिया, तो ही अरन। तो मैं कहा जी आपने वो कर दिया जो पहले मेरी कोशिश रहती है कि मैं लगातार, तो और भी भागने का मजबूर कर दिया मेरा नाम नहीं मुझे। तो जी तो सर बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छे काइंड वर्ड्स आपने कह दिए। शायद इस काबिल तो नहीं हूँ, लेकिन जितना भी काबिल हूँ मैं उन्हीं शब्दों के साथ सबसे पहले अपनी फेसबुक की ऑडियंस को विदा कहता हूँ। आज इस वीडियो में हमने बहुत कुछ डिस्कस किया और कुछ समस्या पर बातचीत करी और उसके कुछ सोल्यूशन भी हम लोगों ने निकाले हैं, जिसके बारे में आज शाम को 6 बजे चर्चा होगी। और जो गूगल मीट का लिंक है वो सेम रहेगा, मोड भी हमारा सेम रहेगा, तो जो हमें ज्वाइन करना चाहे वो ज्वाइन कर सकते हैं। और पुत्रिका पत्रिका के जितने भी अंक हैं वो इस ग्रुप में भी देख सकते हैं सोशल सब्सटेंस के ऊपर, और स्फूर्ति थिएटर की वेबसाइट पे जाके भी देख सकते हैं
डॉक्टर मीनू जो हमारे साथ जुड़े हैं आज, उन्होंने इतनी खूबसूरत किताब लिखी है, अगर उसको आप खरीदना चाहें तो हम